इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों, अगर आपके बाइक से आवाज़ आती है, कोई सी बाइक हो दोस्तों, अगर जिसमें टाइम एंड चैन लगी रहती है। देखो अभी आपको हम बताएंगे किस चीज़ की आवाज़ आती है। देख सकते हैं, पहले आपको हम सुनाएंगे। बाइक को चालू कर रहे हैं दोस्तों, चालू हो गई। पहले आप आवाज़ सुने इसकी। आपने आवाज़ सुन ली दोस्तों। चलो आपको हम बता रहे हैं आवाज़ किस चीज़ की आती है दोस्तों। जो इंजन के अंदर टाइम एंड चैन लगी रहती है, वो टाइम एंड चैन चलते चलते ख़राब हो जाती है, उसकी आवाज़ होती है। ये जो हमारे हाथ में देख रहे हैं दोस्तों, ये होती है टाइम एंड चैन। ये चीज़ आवाज़ करने लगती है, चलते चलते अंदर से कट जाती है, इसलिए आवाज़ आती है। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर।